9.5 9.8 है। अब ये वो स्टैंडर्ड साइज है स्लाइस होता हुआ स्ट्रेचिंग और रोलर्स के और तरीके उधर उसकी वो डक्टिलिटी भी ऑटोमेटिकली पता चलती है कि भाई नहीं है। चलो चेक कर लेंगे मैं दोबारा, लेकिन मटीरियल पड़ा है, ये पाकिस्तान केबल का होता है। पाकिस्तान केबल के लिए बना रहे हैं बना रहे हैं। अब वो अपनी आर्मर्ड केबल, ये आर्मर्ड वायर बना रहे हैं। एक मिनट से ये कॉपर के साथ इसकी रिइंफोर्समेंट ये ऊपर टॉप है, आर्मर्ड टॉप है, ये पीवीसी का स्टोरेज है। ये पाकिस्तान केबल से मिसाल साहब हैं हमारे इलेक्ट्रिकल हाँ पाकिस्तान के पाकिस्तान केबल से भी लेते हैं और